हाँ दोस्तों, ये हमारी IFB की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें एक दिक्कत आ रही है कि जैसे ये चलती है ना तो बहुत गट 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 की आवाज़ आती है, ठीक है। और जब रुकती है तब भी गट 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 की आवाज़ आती है। देखो, इसका एक कारण ये है एक कि इसके सॉकर ख़राब हो गए होंगे। उसको चेक करने का तरीका ये है कि एक तो देखो कि आपका ये ड्रम इतने आसानी से हिल जाएगा क्योंकि वो सॉकर इसके लूज़ हो गए हैं। दूसरा तरीका ये है कि इसे हम हल्का सा दबा के देखो, 2-3 बार से ज़्यादा ये बाउंस लेता है तो मतलब सॉकर इसके ख़राब है, क्योंकि वो ऊपर स्प्रिंग पे टंगा होता है और नीचे सॉकर होते हैं, ठीक है। ऐसे देखो, ये तो इसके सॉकर ख़राब हैं। मैंने इसके पीछे का ये खोल के देखा था, पीछे आप इसके आसानी से खोल सकते हैं। 5-6 पेच हैं और देखिए ये इसके सॉकर में से इसका ग्रीस आपको दिख रहा होगा, ये निकल गया है इधर भी और इधर भी, ठीक है दोस्तों। तो इसको अभी हम चेंज करेंगे और मैंने इसका रिप्लेसमेंट मंगवा लिया था अमेज़न से। अभी दिखाता हूँ आपको। तो देखिए, वहाँ पे मेरे पिताजी हैं, हम दोनों इसमें अभी इसको लेटा के नीचे से इसके लॉक होते हैं वो खोलेंगे। 4 लॉक होंगे बस, और ये मैंने अमेज़न से मंगवाया था 450 रुपये का। इसमें लिखा है IFB डैम्पर्स जेन्युइन पार्ट्स। तो इसको भी हम देखेंगे और फिट करने की कोशिश करेंगे। देखिए, ये हमने मशीन ऐसे लिटा दी है और नीचे से इसमें होता है ये खुलने का। तो अभी हम इसको खोल रहे हैं और इस साइज़ के हैं ये सॉकेट्स। तो अभी फिट करके देखेंगे कैसे फिट होते हैं ये। देखो गाइस, ये हमने इसका ये वाला निकाल लिया है, एक इसका ये लॉक। इस लॉक को क्या करना है, सबसे दिक्कत तो आई काफ़ी इसमें क्योंकि टाइट रहता है। तो देखो, पहले तो इसको इधर से दबा करना है, फिर थोड़ा सा आगे से पुश करना है, ठीक है, और फिर पीछे से हल्का सा लगा के, और हमने इस पर थोड़ा आगे तेल लगा दिया था तो ये बहुत आसानी से निकल गया। बाकी हमें पहले बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा। अब ये इधर इधर के हमने निकाल लिए हैं दोनों, और अब जो ड्रम में लगा है वो लॉक और निकालेंगे आराम से। तो आप इस पे मशीन ऑयल लगा सकते हैं इसकी आगे नोक पे, तो ये थोड़ा इजीली निकल जाएगा। बाकी इसको अंदर पुट करना तो ज़्यादा भारी नहीं होगा, ठीक है गाइस। हमने इसको ऐसे लेटा लिया था, देखिए निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ये वाला जो अंदर वाला है लॉक, ये दिख रहा है, ये वाला जो सामने है। अभी इसको निकालते हैं और फिर बताता हूँ। ये देखिए गाइस, हमने ये यहाँ पे फिट कर दिया है इधर से। ये देखिए, दोनों लॉक लगा दिए हैं, और इधर से भी ये देखिए, यहाँ से ये भी खुल जाता है इधर IFB वाली में। तो इसके लॉक थोड़े हैवी थे, बाकी कुछ मशीन्स के लॉक थोड़े छोटे होते हैं, वो आसानी से निकल जाते हैं। तो बाकी ये हो गया है फिट, और अब इसको हम खड़ा करके चला के देखेंगे, फिर आपको रिपोर्ट देंगे। वैसे तो अब नहीं लगता इसमें कुछ दिक्कत आनी चाहिए, क्योंकि यही ख़राब था और रिप्लेस कर दिया है। और आई होप आपको ये वीडियो हेल्प देगी, और प्लीज़ अगर आपकी हेल्प करे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और थैंक यू। ये देखिए, अब हमने इसको सेट करके चला दिया है, अब एकदम स्मूथ चल रही है, ठीक है। अभी तो बिना कपड़ों के डाला है, पर उम्मीद है कपड़ों से भी अच्छी चलेगी, क्योंकि इसकी वो वाली जो दिक्कत थी वो सॉल्व हो गई है।